नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अमित आर्य और स्वागत है आपका अपने इस YouTube चैनल भारत योगी पर। नमस्कार दोस्तों, भारत योगी पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको श्यामा तुलसी के बारे में बताऊंगा। श्यामा तुलसी बहुत ही ज़्यादा औषधीय तुलसी है और इसके इतने ज़्यादा फायदे हैं कि मैं बताते बताते थक जाऊंगा, लेकिन आप सुनते सुनते परेशान नहीं होंगे या फिर परेशान हो जाएंगे। दोस्तों, ये मैंने गमलों में पेड़ पौधे लगाए हुए हैं अपनी छत पर और जल्दी ही मैं यहाँ पर पूरा एक अच्छे से छत पर जो खेती बाड़ी होती है वो करूँगा। फिर मैं आपको इसकी वीडियो दिया करूँगा। दोस्तों, घरों पे अपने पेड़ पौधे लगाने शुरू कीजिए। आपको भी अच्छी आदत होनी चाहिए कि आप ये पेड़ पौधे लगाएं, जिससे ये वातावरण की शुद्धि होती है। कुछ ऐसे पौधे लगाएं कि आप सुबह प्राणायाम करें, योग करें तो आपको शुद्ध ऑक्सीजन और ज़्यादा मिले। तो दोस्तों, हम श्यामा तुलसी की बात कर रहे थे। जो आप देख रहे हैं श्यामा तुलसी है। अब ये सर्दी में कुछ ऐसी हो गई है, थोड़ा सा जामुन जैसा रंग हो गया है इसका, लेकिन ये होती कैसी है, थोड़े हरे और कालेपन पे होती है। जैसे कि आप देख रहे हैं पीछे से, अभी ये सर्दियों में रंग बदल चुका है इसका। कुछ ऐसी होती है। जब आप इसको लेकर जाएंगे नर्सरी में, तो आपको नर्सरी में मिलेगी, ये आराम से मिल जाएगी। 20 से 30 रुपए का अच्छा बड़ा पेड़ मिल जाएगा। देखिए, मैं दिखाता हूँ आपको। जो आप ये देख रहे हैं, एक मिनट दूर से देखिए, बिल्कुल आपको पूरा दिखाई देगा। देखिए कितना बड़ा पौधा है ये मैं 50 रुपए का लेकर आया था इसको। दोस्तों, ये आपके घरों में जरूर होनी चाहिए। इससे देखिए, एक तो ऑक्सीजन देती है 24 घंटे। दूसरी चीज, आपको ये अनेकों रोगों से बचाती है, जैसे कि चिकनगुनिया, डेंगू जो महामारी फैलती है, उससे आपको बहुत ज़्यादा बचाती है। आपने आज तक गिलोय के फायदे देखे होंगे, एलोवेरा के देखे होंगे, लेकिन श्यामा तुलसी को बहुत ही कम वीडियो शायद देखे होंगे या फिर देखी या नहीं देखी। तो लेकिन आज हम आपको बताएंगे श्यामा तुलसी का फायदा। दोस्तों, श्यामा तुलसी जैसे कि आप समझ गए हो, थोड़ा शाम रंग, हल्के से काले रंग पर होती है, बिल्कुल हरी नहीं होती है। तो इसको आप लेकर आइए। इसका प्रयोग कैसे करना है, सिंपल सा है। आप जैसे दूध पीते हैं तो दूध में 2 से 3 पत्ते डालिए, उबालिए और रोज पीजिए। इससे क्या होगा, आपकी प्रतिरोधक क्षमता बढ़ेगी। जैसे सर्दियों में खांसी जुकाम होता है, तो खांसी जुकाम में आपको काफी ज्यादा फायदा मिलेगा। कफ का रोग है, उसमें फायदा मिलेगा। और दोस्तों, चिकनगुनिया है, चिकनगुनिया में इसके 4-5 पत्तों की थोड़े से कूट कर चटनी बनाकर इसके निचोड़ कर उसको पीजिए, या फिर उसका काढ़ा बना के पीजिए 4-5 पत्तों का। और उससे क्या होगा, उससे आप ये लगा लीजिए, जो व्यक्ति चिकनगुनिया में 1-1 साल तक परेशान रहते हैं जोड़ों के दर्द से, लेकिन आप 1 महीने के अंदर ही पूरी तरह से स्वस्थ हो जाएंगे। बल्कि काफी मरीजों में देखा गया है कि हफ्ते भर में ठीक हो चुके हैं चिकनगुनिया के। और दोस्तों, इसके जो फायदे हैं वो मतलब इतने लाजवाब हैं कि बस क्या बताया। जैसे अमृता कहा जाता है गिलोय को, जो कि कभी नहीं मरती उसका गुणों से, ऐसे ही इसको भी यदि गुणों की खान कहा जाए तो कम नहीं होगा। बिल्कुल ही बहुत ही ज्यादा अच्छी होती है श्यामा तुलसी। दोस्तों, ईश्वर ने हमारे को ऐसी ऐसी अनमोल चीजें दी हैं जो कि इतना फायदा पहुंचाती हैं, बहुत ज्यादा। अब दोस्तों, आपको मान लीजिए बुखार है, कैसे भी बुखार है, वो बुखार इससे काफी जल्दी ठीक हो जाता है। यदि मान लीजिए आपको हरकत है, तो हरकत का मतलब शरीर दुखी, टूटा टूटा सा लगता है, क्योंकि बुखार आने से पहले थोड़ा शरीर दुखी दुखी सा लगता है, टूटा टूटा सा लगता है, तो उस समय आप समझ लें कि आपको बुखार आने वाला है। तो आप करें क्या, आपको करना बस इतना है, श्यामा तुलसी के पत्तों को 4 से 5 पत्ते लिए, उसको कूटा और उसकी जो निचोड़ लिए और उसको पी लिया। बल्कि इसके पत्ते काफी बड़े बड़े होते हैं, एक सावधानी और रखनी चाहिए, ज्यादा बड़े पत्ते। जैसे मान लीजिए, मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे कि ये है, ये काफी बड़ा पत्ता है, तो 3 पत्ते बहुत हैं, ये काफी तेज होती है ये, ठीक है ना, एकदम से गर्मी भी करती है शरीर में। तो जैसे ये हैं 3 पत्ते, इतने बड़े बहुत हैं। मान लीजिए छोटे पत्ते हैं, जैसे कि ये वाला पत्ता है, ये जैसे ये है छोटा पत्ता, तो ये 5 पत्ते ले लीजिए, इसकी चटनी बनाकर इसको निचोड़ कर पी लीजिए, और या फिर इसका काढ़ा बना के पीजिए। आपका बुखार जो है छूमंतर हो जाएगा, ऐसे जैसे कि कोई जादू कर दिया हो। बुखार का तो बाप है ये, बुखार को तो ऐसे खत्म कर देता है जैसे गधे के सिर पे सींग, जो कहावत आपने भी सुनी होगी, है ना। तो दोस्तों, बस यही मैंने आपको बताना था, और मैं आपको कुछ और भी दिखाता हूँ। देखिए, मैं आपको एक एलोवेरा दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, कितना बढ़िया एलोवेरा है ये, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया एलोवेरा है। आप भी अपने घरों पर लगाएं इसको। ये भी जो आपकी दूषित वायु को खींचता है, ख़त्म करता है, साफ वायु वातावरण में फैलाता है। तो दोस्तों, देखिए, प्रकृति ने हमारे को इतनी चीज़ें दी हैं, हम घरों में लगाएं, क्योंकि जंगल धीरे धीरे खत्म होते जा रहे हैं। एक दिन मनुष्य
खैर मृत्यु तो निश्चित है मनुष्य की, क्योंकि ये भी कब तक बचाएंगे, जिस दिन जंगल खत्म हो गए उस दिन के बाद में कुछ नहीं बचा।